বাংলায় তুষ্টিকরণের রাজনীতি হচ্ছে দলীয় কর্মসূচিতে যোগদান করতে এসে টিটা করে বললেন কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী সতীশ চন্দ্র অর্থ সব নয় আসল কথা হাইরোড যোগাযোগ এইট সিক্স পশ্চিমবঙ্গে বাংলাদেশিদের নিয়ে এসে তাদের ভোটের সময় ব্যবহার করছেন পশ্চিমবঙ্গের মুখ্যমন্ত্রী তথা তৃণমূল কংগ্রেস সুপ্রিমো মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় এটা সকলে চোখের সামনে দেখতে পাচ্ছে মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় এবং তৃণমূল কংগ্রেসকে দলীয় কর্মসূচিতে যোগদান করতে এসে এমনভাবেই আক্রমণ করলেন কেন্দ্রীয় কয়লা প্রতিমন্ত্রী সতীশচন্দ্র দুবে এই দিন কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী ধর্মের ভিত্তিতে ওবিসি সংরক্ষণ হচ্ছে না বলেও বিধানসভাতে বক্তব্য পেশ করাকেও কটাক্ষ করেন তিনি এর পাশাপাশি রাজ্য সরকারের বিরুদ্ধে সীমান্তে কাটাতার দেওয়ার পরিকল্পনাকে স্থানীয় তৃণমূল কর্মীদের পাঠিয়ে বাঞ্চাল করারও অভিযোগ করেন এবং বলেন दुर्गा पूजा उनको पसंद नहीं लेकिन ये भगवीन पसंद है तो ये देखता है खाने की जरूरत नहीं है देखने की जरूरत है और जितनी तेजी से हम देखते हैं उतना ही तेजी से आप भी देखते हैं आप हमसे भी ज्यादा दूर जाकर देखते हैं और महसूस भी करते हैं तो दूसरी पहले भी राजनीति करके यहाँ की सरकार और भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास के साथ सरकार काम करती है और विकास करने की सोच रखती है इसी सोच के साथ आगे नरेंद्र मोदी किया था जिसमें कहा गया है बंगाल को ममता बनर्जी बेटा बांग्लादेश बनाना चाहती है आप देखिए ना जी एक खुला हुआ है जहां देश के विभिन्न हिस्सा में बांग्लादेशी आगे गर्जमान हो गया और यहां भी देख लीजिए जो यहाँ की ज्योग्राफी है जहां, यहां यहाँ की जो बनावट है कितनी तेजी से कितनी ग्रोथ के साथ बदलाव हो रहा है और कितनी मजबूती के साथ और कितने संख्या में बढ़ते जा रहा है भारतीय मुसलमान में कोई तकलीफ नहीं लेकिन भारत को धर्मशाला नहीं, यह नहीं, जा तो तो नहीं है कोई आगे यहां रह जाएगा कि वो वोट बैंक बनाने के लिए दिल्ली ऐसा काम कर रही है कि भारत में आयाती लोगों को बुलाकर अपना वोट बैंक बढ़ाने के काम कर रहे हैं बांग्लादेश के लोग आ रहे हैं बांग्लादेश में कौन रहता है वहां देखे ना यह हाल फिलहाल कुछ दिन पहले कितने एक लाख लोगों के साथ क्या हुआ उनके धर्म भी लौटा गया उनकी संपत्ति भी लौटी गई उनके आस्था पर चोट पहुंचाया गया ये तो आपके सामने आप ही लोग चलाते हैं और अपनी से पूछते हैं देखते नहीं कि क्या हो रहा है और वहां से केवल कौन तो आ रहा है आप ही देख रहे हैं तो यह केवल वोट बैंक भारत सरकार की योजनाओं को किसी तरह के, के लाभ नहीं पहुंचे तो लेकिन स्टेट गवर्नमेंट का लॉ एंड ऑर्डर होता है आप जानते भी है बिना दोनों सरकार के सहयोग से नहीं हो सकता ये भी आप जानते हैं अपने तथा कथित लोगों के माध्यम से নিশিদিন ডায়াগনস্টিক সেন্টার এ কমপ্লিট ডায়াগনস্টিক সলিউশন আমাদের ঠিকানা একশো চুয়াল্লিশ বাই এক সেন্ট্রাল রোড আনন্দপুরি ব্যারাকপুর কলকাতা একশো বাইশ আমাদের যোগাযোগ নাইন সাধ্যের মধ্যে স্বপ্নের ফ্ল্যাট হচ্ছে লাবণ্য গ্রুপের পক্ষ থেকে ব্যারাকপুর হরিসভা মন্দিরের নিকটে সোনাঝুরি আবাসন থাকছে লিফ্ট টপ ফ্লোর সেট জিরো পার্সেন্ট জিএসটি এছাড়াও থাকছে ব্যাঙ্ক লোনের সুব্যবস্থা ফ্ল্যাট বুকিং চলছে আমাদের যোগাযোগ সেভেন টু সেভেন এইট টু ডবল জিরো ফোর ফাইভ সিক্স